हर रात ठीक 12 बजे एक पुराना ट्रेन स्टेशन अचानक जिंदा हो जाता था। लोग कहते थे वहां एक रहस्यमयी ट्रेन आती है जिसमें जो भी बैठता है वो कभी वापस नहीं आता। लेकिन आर्यन को इन बातों पर विश्वास नहीं था। एक रात वो सच जानने स्टेशन पहुंच गया। पूरा स्टेशन से सुनसान था, चारों तरफ धुंध और अजीब सन्नाटा। तभी दूर से ट्रेन की सीटी सुनाई दी। धीरे धीरे एक पुरानी काली ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आकर रुकी। उसके दरवाजे अपने आप खुल गए। अंदर बैठे लोग बिल्कुल चुप थे और उनकी आंखें पूरी काली थीं। डर के बावजूद आर्यन ट्रेन में चढ़ गया। जैसे ही ट्रेन चलने लगी उसने खिड़की से बाहर देखा और उसके होश उड़ गए, क्योंकि स्टेशन पर वो खुद खड़ा था।